السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بھائیو اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی کہ آپ کے درمیان اس وقت پہنچوں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دیں ان لوگوں کو جنہوں نے بڑی رغبت اور بہت ہی شوق و اشتیاق کے ساتھ بلانے کی کوشش کی. بلایا مجھے بھی شرم آئی کہ جب اتنی محبت سے بلا رہے ہیں تو حاضر ہو لینا چاہیے. چند ہی لوگ میں اگر کسی کو فائدہ ہو جائے تو بہت بڑی غنیمت کی بات ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے نوازے اور ہم سب اپنی زندگی کو اللہ اور رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر گزارنے کی کوشش کریں. ماحول کے مطابق میں نے جو موضوع آتے ہوئے کچھ نوٹ میں لیا ہے وہ یہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا. اس میں کوئی شک نہیں کہ آدمی نادانی میں کبھی اپنے محبوب سے غلط سلوک کر جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ طریقہ محبت کی ادائیگی کا اچھا ہے. اور عربی کا شعر ہے وَقَدْ يُوذَى مِنَ الْمَقَتِ الْحَبِيبُ. محبت کے آداب میں کبھی محبوب کو تکلیف بھی ہوتی ہے. تو ہمیں جاننا چاہیے کہ اللہ کے محبوب اور تمام دنیا کے افضل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے آداب کیا ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو آپ کا امتی بنایا. یہ بہت بڑی نعمت ہے کیونکہ یہ آخری امت اس کے فضائل اور اس کے اعمال کے ثواب وغیرہ کے بارے میں اگر آپ دیکھیں تو دوسری امتوں سے بہت کچھ بڑھ چڑھ کر کے اللہ تعالیٰ نے وہ ثواب رکھے ہیں. ہم معمولی کام کریں گے انشاءاللہ ہمیں بہت کچھ اجر ملے گا. جو دوسری امت شاید دن بھر کام کرے ہمیں دو گھنٹے کے کام کا میں اس کا اجر ملے گا. میں اس کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رسول کی پیارے رسول کی سنت اور ایک حدیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں. پیارے رسول نے فرمایا کہ ہماری امت نے گویا عصر سے لے کر کے مغرب تک کام کیا اور جنہوں نے صبح سے مغرب عصر تک کام کیا ان سے زیادہ اجر ان کو ملا. تو اللہ تعالیٰ کو سب کہنے لگے یا کہیں گے کہ اللہ رب العزت ہم نے محنت زیادہ کی اور اجر دوسروں کو زیادہ مل رہا ہے تھوڑے کام پر. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ میری رحمت ہے, تمہارے اوپر ظلم نہیں ہے. اگر ان کو بھی اسی مقدار میں میں دیتا تب بھی ظلم نہیں ہوتا. میری یہ مہربانی ہے, میں ان کو اجر زیادہ دے رہا ہوں. تو اللہ کا شکر ہے یہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہونے کا ایک بہت بڑا شرف ہم سب کو حاصل ہے. لیکن دوستو یقیناً اللہ اور رسول کے محبت کے جو آداب اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں بیان فرمائے ہیں, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں جو ذکر آئے ہیں, یا صحابہ کرام جو آپ کی ذات پر اور آپ کی تعلیمات پر جان چھڑکتے تھے انہوں نے کیا آداب برتے ہیں, ہمیں وہی آداب سیکھنا ہے. یقیناً ہم یہ بات اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بھائیوں کو بہت سے بھائیوں کو دیکھتے ہیں کہ محبت کے نام سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر اگر ہم یہ کہیں کہ ظلم کر رہے ہیں تو ہم غلطی نہ کریں گے. کیونکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی نے ایک بار کہا یا رسول اللہ ماشاء اللہ حسید, اللہ جو چاہے گا اور آپ جو چاہیں گے وہ ہوگا. پیارے رسول نے یہ لفظ بھی برداشت نہیں فرمایا کیونکہ واو کا لفظ جس طرح آپ کہیں گے کہ آپ جو چاہیں گے اور فلاں جو چاہیں گے دونوں کے اشتراک کا معنی ہوتا ہے. تو پیارے رسول نے ان کو ٹوکا اور کہا جہل تنی للہ ندن, تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا.
माशा अल्लाह वहदहु अल्लाह वहदहु ला शरीक जो चाहेगा वही होगा। अब इसके तनाजुर में अगर हम देखें तो यकीनन हम पाते हैं कि लोग प्यारे रसूल की शान मुबारक में जो शान शरीयत है उसमें बहुत कुछ यकीनन गुलू करते हैं, हद से तजावज़ करते हैं और प्यार रसूल को के ईज़ा और तकलीफ देने का सबब बनते हैं। अगर मैं इस लफ्ज़ में ताबीर कहूँ तो मैं गलती नहीं करूँगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने यही लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है الذين يؤذون الله ورسوله अल्लाह रसूल को तकलीफ देते हैं और हर वो काम जो अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो। एक बाप अगर बेटे से कहता है, अल्लाह की मिसाल प्यार रसूल की मिसाल बहुत बड़ी, एक बाप अगर बेटे से कोई बात किसी काम के करने का हुक्म देता है अगर नहीं करता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा तकलीफ़ होती है। प्यार रसूल की ये प्यारी उम्मत अगर अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ और अल्लाह के रसूल की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कर रही है तो यकीनन अल्लाह रसूल को तकलीफ़ दे रही है। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का के दो अंदाज़ हैं, एक तो प्यारे रसूल की ज़ात मुबारक से मोहब्बत। ज़ात मुबारक से मोहब्बत का माना यह है कि आपको कोई तकलीफ़ ना पहुंचा करके हम तकलीफ़ बर्दाश्त कर लें और प्यारे रसूल को तकलीफ़ ना होने पाए। ये शरफ़, सबसे बड़ा शरफ़ जो हो सकता है वो हमारे प्यारे सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को हुआ। और सहाबा के बारे में इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने खुद उनको उनके बारे में फरमा दिया सहाबा के बारे में कि जो लोग प्यारे रसूल के साथ रहे तबूक के मौके पर और जिन्होंने बैत की फतेह हुदैबिया के मौके पर, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऐसे ऐसे मौके को संभाला जिसमें प्यारे रसूल पर हमला हो रहा था, यलगार हो रही थी प्यारे रसूल पर और प्यारे रसूल के जान लेने की कोशिश हो रही थी, उन्होंने अपने सीने को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने करके खुद तीर खाई और प्यारे रसूल को ना लगने दिया। और इसी तरह आप देखें सबसे पहले हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, उनकी ज़िंदगी का बहुत ही अहम पहलू कि सबसे पहले वो मुसलमान हुए, सबसे पहले प्यारे रसूल पर ईमान लाए। जो ही प्यारे रसूल ने अपनी नबूवत का ऐलान किया हज़रत अबू बकर से चुपके से कहा तो हज़रत अबू बकर ने फौरन तस्दीक कर ली, आपका नाम सिद्दीक रखा गया और हर मोड़ पर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जान को तज करके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से दिफा करते थे। एक बार प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काबा शरीफ के साए में आप अल्लाह की इल्हामी अल्लाह ताला की वही करदा खुसूसी इबादत अदा कर रहे थे कि इस दरमियान उकबा बिन मुहीत आया और गर्दन में अपना कपड़ा डाल करके ढूंढने लगा। हजरत अबू बकर ने दूर से देखा, दौड़ करके आए और कहते हैं तख्तुलून रजुल यकूल रब्बी अल्लाह, ऐसे आदेशी ज़ात को तुम मार डालना चाहते हो, शहीद कर डालना चाहते हो जो अल्लाह कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, और धक्का दे करके उसको दूर किया। हालांकि वो बहुत ही ख़तरनाक मौका था, अगर इकट्ठा होकर के सब हजरत अबू बकर पर फिर पड़ते तो यकीनन बहुत कुछ हजरत अबू बकर को बहुत कुछ तकलीफ़ उठानी पड़ती। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने असल हकीकत यह है कि उन्होंने बहुत कुछ प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अच्छे मोहब्बत के अच्छे आदाब अदा किए। उसमें सबसे बड़ा अदब कि जब आप हिजरत फरमा रहे थे तो प्यारे रसूल के साथ कहा, अल्लाह के रसूल मैं भी आपके साथ चलना, असहबत आया, सही बुखारी की रवायत है। जब प्यारे रसूल ने कहा कि मुझे अल्लाह ताला ने मदीने की तरफ हिजरत का हुक्म दिया तो कहते हैं असहबत आया रसूलल्लाह, मैं आपके साथ सहबत और रफाकत सफ़र का शरफ़ हासिल करना चाहता हूँ मैं। तो प्यारे रसूल ने उनको इजाज़त दी और जा रहे थे गारे सौर की तरफ। ये भी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत बड़ी हिकमत अमली और उम्मत को गोया आपने तरीक़ा सिखाया कि हिकमत से काम ले हर चीज़ में। प्यारे रसूल के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, अल्लाह ताला आपको लोगों से बचाएगा, आपकी हिफाजत करेगा। लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने का इरादा था मदीने की तरफ और मदीना शमाल की तरफ है, लेकिन आप हिजरत के लिए सबसे पहले रास्ता जो इख्तियार किया वो जनूब की तरफ, उल्टा रास्ता, ताकि लोग सोच ना सकें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा करके गार सौ में जाके छुपे। रास्ते में हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कभी आगे चलते, कभी पीछे चलते, कभी दाएं होते, कभी बाएं होते,
तो प्यारे रसूल ने कहा, अबू बकर ये तुम्हारी क्या किस वजह से तुम आगे पीछे दाएं बाएं हो रहे हो? कहा अल्लाह के रसूल मुझे याद आ रहा है कि कहीं लोग हाथ में ना बैठे हों और आपके ऊपर तीर वगैरह का हमला कर दें। फिर मैं सोचता हूँ कि पीछे से कोई आ रहा होगा, मैं दौड़ करके पीछे देखता हूँ, फिर दाएँ देखता हूँ, बाएँ देखता हूँ। फिर उसके बाद प्यारे रसूल चलते चलते, हदीस शरीफ में आता है एक रिवायत में कि आपके पाँव या आपके नालेन मुबारक टूट गए, तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपको अपनी गोद में लेकर के उठा करके पहाड़ पे चढ़ाया। ये रिवायत आती है मुसनद अहमद वगैरह की है। और फिर जब वहाँ गार पे पहुँचे, देखने वाले शायद देखे होंगे गार की क्या कैफियत है, छोटी सी छोटा सा रास्ता है। कैसे मालूम था प्यारे रसूल को या हजरत अबू मक्के वालों को? चूँकि उसी के करीब रहते थे, मालूम रहा होगा। गार हम भी जाकर देख चुके हैं, वो ये है कि पहाड़, ऊँचे पहाड़ पर पहले ऊंचा पहाड़ चढ़िए, फिर उतरिए, फिर दूसरा पहाड़ चढ़िए, तो जा करके वो खोह मिलती है जिसमें प्यारे रसूल और हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु छुपे थे। वो दो गार में कुएँ की शक्ल एक समझ लीजिए, लेकिन उसमें जाने का रास्ता बिल्कुल ऐसा है कि आदमी लेट करके उसमें जा सकता है, यानी ज़्यादा रास्ता ऊँचा नहीं है कि आदमी खड़ा खड़ा उसमें जा करके उतर जाए। हजरत अबू बकर ने कहा अल्लाह के रसूल आप ज़रा सा सब्र करें, मैं जा करके नीचे देख लूँ कहीं कोई मूजी जानवर ना हो। देखिए आदमी अगर अपने से ज़्यादा किसी दूसरे की जान को पसंद करता है तभी जान को अपने जोखिम में डाल सकता है। कहा अल्लाह के रसूल आप थोड़ा सा सब्र करें, आप ना दाखिल हों, मैं पहले दाखिल हो रहा हूँ, कोई ऐसा जानवर ना हो बिच्छू या सांप की आपको तकलीफ दे दे। आप गए देखा तो वहाँ एक सुराख था, उसके करीब उन्होंने अपना पैर रख दिया और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे। उसके बाद रिवायत में आता है, इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब फ़ज़ाइलुस सहाबा में जिक्र किया है कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रान पर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक रख करके सो गए। हज़रत अबू बकर को बिच्छू ने डंक मारा या किसी मूजी जानवर ने, दर्द से वो हरकत नहीं कर रहे, दर्द सख्त हो रहा है इसके बावजूद वो हरकत नहीं कर रहे हैं, प्यारे रसूल के अदब एहतराम में कहीं आपकी नींद न खुल जाए, यहाँ तक कि आँख से बेख्तियार आंसू निकले, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर पड़े तो चाहे आपको आपकी नींद खुली तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा क्या बात है? कहा अल्लाह के रसूल किसी जानवर ने काटा है, प्यारे रसूल ने दुआ फरमाई। तो कहने का मतलब है कि ये तो मोहब्बत है प्यारे रसूल की जान और प्यारे रसूल की दाते मुबारक के साथ क्या आदाब होने चाहिए दिफा के। इसी तरह हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल वल्लाही आप जो हैं मेरे नज़दीक मेरी ज़ात से ज़्यादा, सही बुखारी की रिवायत है, मेरी ज़ात से ज़्यादा महबूब हैं। प्यारे रसूल ने कहा ला वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही, नहीं उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में, बियदिही का तर्जमा हाथ कीजिए, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, हत्ता अकून अहब्ब इलैक मिन नफ़्सिक, उस वक्त तक मोहब्बत का हक नहीं अदा होगा जब तक मैं तुम्हारी जान से भी तुम्हारे नज़दीक प्यारा ना हो जाऊँ। हज़रत उमर ने थोड़ी देर में कहा कि अल्लाह के रसूल अलान अंता अहब्ब इलैया, अब इस वक्त आप अल्लाह के कसम आप मेरे नज़दीक मेरी जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं। तो प्यारे रसूल ने फरमाया अलान या उमर, अब हक अदा हुआ है मोहब्बत का। तो ये है मोहब्बत के रसूल का एक पहलू की सहाबा, उसमें हज़रत उस्मान के भी बहुत से अमसला हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में खुद जब हिजरत हो रही थी, आप जानते हैं सुनते हैं कि चारों तरफ से घर सबने घेर लिया, उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि तमाम अरब के कबीले मिल करके और एक वक्त प्यारे रसूल पर हमला करें और फिर प्यारे रसूल की जान मुबारक को ले लें। उस मौके पर प्यारे रसूल ने हज़रत अली से कहा कि तुम मेरे बिस्तर पर आकर के सो जाओ। आप सोचिए अगर कोई शख्स ऐसा है जिसका ईमान कमज़ोर है तो यकीन कहेगा कि हम तो जान के का ख़तरा हमारे हैं, हम क्यों जाएंगे, इनकार कर देता। लेकिन हजरत अली बहुत ही खुशी से गए और प्यार रसूल की चादर मुबारक, बिस्तर मुबारक पर प्यार रसूल की चादर मुबारक ओढ़ करके सो गए। और जब सुबह हुई तो वो लोग हमला करना चाहते थे तो देखा कि हजरत अली सोए हुए हैं, प्यार रसूल निकल चुके। फिर किसी ने कहा कि वल्लाह इशारा जब इन भाई ने अधूरी गुम, तुम्हारे सामने से प्यार रसूल निकल गए, देखो तुम सब के सरों पर मिट्टी पड़ी हुई है। रिवायत वाज है, इस तरह की रिवायत आती है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वजाल्ला में बैन दीन सल्लम और सल्लम का शिनाम और लाइसरुन
हमने उनके सामने उनके आगे ऐसा रोक डाल दिया या ऐसी ऐसी बंद डाल दी कि वो देख नहीं रहे थे। कर रसूल निकल गए उनके दरमियान से, यकीनन अल्लाह ताला ने जो वादा किया था अल्लाह यासिमु कल्लन्नास, अल्लाह आपको लोगों की तकलीफों से या लोगों की इज्जत से बचाएगा, बचाया। लेकिन मकसूद यह है कि हजरत अली वहाँ सोए हुए थे, खतरा था कि सब बाइक वक्त यार रसूल को समझ करके हमला कर दें, जान का खतरा था। लेकिन इस तरह उन्होंने अपने जान को देने की देने के लिए वो तैयार हो गए। बहुत से किस्से इस तरह के सहाबा इकराम के हैं। एक मरतबा एक औरत थी गज़वे उहुद, जो मदीने के करीब उहुद पहाड़ है, लोग जानते हैं वहाँ का गज़वा था। वहाँ आप जानते हैं बहुत से एक सीरत रसूल के की तफसीर की जाए तो बहुत कुछ पहलू उसमें नसीहतों के हैं। पैर रसूल ने कुछ लोगों को कहा कि तुम लोग एक छोटे पहाड़ पर जिसको जबल रमात कहा जाता है, तुम लोग यहाँ 70 फौजी वहाँ मुकर्रर किए, और अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर सहाबी को कहा कि उन पर कमांडर बना करके कहा हमारी जो भी हालत हो, शिकस्त हो या फतेह हो, तुम लोग अपनी जगह से हरकत ना करना। पैर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार के मुकाबले में गए और फिर अल्लाह ताला की मदद से थोड़ी देर में कुफार पसपा खा करके भागे। हज़रत खालिद बिन वलीद उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, उन्होंने वो बहुत ही माहिर थे, इसमें कोई शक नहीं, जंग में जंगजू थे खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, भागे और इधर मुसलमान माल गनीमत इकट्ठा करने लगे। तो जिन लोगों को प्यार रसूल ने ताकीद की थी कि तुम लोग हमारी जो भी हालत हो इस जगह को नहीं छोड़ना, लेकिन वहाँ क्यास से कहम लिया उन्होंने। देखिए कहा नहीं, मेरे प्यारे रसूल के कहने का मतलब यह था कि अगर हमारी शिकस्त हो तो तुम हमारे साथ आ जाना, नहीं तो अगर शिकस्त हो तो यहीं रहना। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फतेह है, इस वजह से हम भी चल करके उतर चलें और चलें माने गनीमत को इकट्ठा करें और मदीने जाने का प्रोग्राम बनाएं। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि जो कमज़ोर जगह थी, जिस जो कमज़ोर गोशा था जिसकी तरफ से हमला का खतरा था, वो खाली हो चुका है। पहाड़ के पीछे से आकर के फौज देकर के मुसलमानों के पीछे से हमला कर दिया। जीती हुई जंग उस वक्त शिकस्त में बदल गई। वजह क्या थी? सिर्फ कि प्यारे रसूल के हुक्म की तामील पूरे तौर पर नहीं हो चुकी, लेकिन अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम को माफ़ कर दिया। इसमें कोई शक नहीं, किसी को किसी सहाबी के बारे में बोलने का हक नहीं है, अगरचे वो प्यारे रसूल के सामने उसने कोई ज़ाहरी मुखालफत भी की है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया। और जो लोग गज़वे बद्र में शरीक थे उनके बारे में आम ऐलान कर दिया, ला अल्लाह इत्तला अहले बद्र फ़क़ाल अमलु मा शितुम फ़क़द ग़फ़रतु लकुम। बद्र वालों के ऊपर अल्लाह ताला ने ख़ास अपनी नज़र करम फरमाई और कहा कि जाओ जो चाहो करो, हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। यानी इतना बड़ा काम किया है खैर का और प्यारे रसूल के साथ दीन की फतेह के लिए कि अब कोई भी गुनाह वो करेंगे तो अल्लाह ताला उनको माफ़ कर देंगे। यानी ये कि वो ऐसा गुनाह नहीं करेंगे जो माफ़ किया जाने वाला ना हो, शिर्क नहीं कर सकते, कुफ्र नहीं कर सकते, चलता फिरता गुनाह करेंगे अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे। इस वजह से हमारी नसीहत है कि कोई शख्स सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम के बारे में कोई ऐसा लफ्ज निकालने से परहेज करे जो उनकी शान के मुखालिफ हो। हम अपने उन भाइयों को चलते चलते नसीहत कर जाते हैं जो जिन लोगों की गर्दनों पर इस दीन को अल्लाह ने मुकम्मल किया। अल्लाह अकबर। हजरत सहाबी कहते हैं कि हम लोग जाते थे और भला को अल्लाह दर रसूल ने हमारे ऊपर कमांडर मुकर्रर किया, उनको एक झोली खजूर दी तो रोज़ाना सुबह से शाम तक के लिए एक खजूर हमें मिलती थी। सही बुखारी की रवायत है, दूसरी जगहों की रवायत मुसलमान सही बुखारी या सही मुस्लिम की रवायत है और मुसलमान अहमद वगैरह की कि एक खजूर मिलती थी और वो भी जब ख़त्म हो चुकी तो अचानक अल्लाह ताला ने हमारे लिए समुंदर से बहुत बड़ी मछली को फेंका बाहर, और वो अंबर मछली थी। उसके बारे में जिक्र आता है कि इतनी बड़ी मछली थी कि जब बाद में उसका गोश्त निकाला और हड्डी रह गई तो हड्डी को जब खड़ी कर देते थे तो ऊंट सवार उसके बीच से मेहराबी शक्ल से कि मैं निकल जाता था। सुभानअल्लाह। तो कहते हैं महीना भर हमने उसको खाया, लेकिन उस वक्त तक ये हुक्म उनको मालूम नहीं था कि मुर्दे का खाना जायज़ नहीं, मछली का मुर्दा भी।
यानी उस वक्त उनको, क्योंकि प्यारे रसूल ने फरमाया वकीलत लना में इत्तकाने तमाम, हमारे लिए दो मुर्दे और दो खून हलाल हैं, मुलमैतकान चराग और भूत पिट्टी और मछली मर जाए तब भी उसका खाना जायज है, ज़बह करने की ज़रूरत नहीं और मछली को ज़बह नहीं किया जाएगा। इसी तरह तिहान और कबिल, ये जिगर, ये दोनों खून ही असल हैं, उनका खाना जायज है। उस वक्त तक वो हुक्म नहीं आया था, रिवायत में आता है सही रिवायत में उन्होंने कहा कि हम लोग मजबूर हैं, अब इसको नहीं खाएंगे तो हम मर जाएंगे, खाए फिर जा कर के प्यारे रसूल से पूछा तो प्यारे रसूल ने कहा कि कुछ तुम्हारे पास बाकी हमें दे दो, तो प्यारे रसूल ने उनसे ले करके खाया। यानी वो प्यारे रसूल का हुस्ने तालीम कि आपने उसके जवाब के लिए खुद खा करके लोगों के सामने उनको दिखाया कि हाँ ये जायज है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस किस्म का भूखों रह करके हमारे सहाबे कराम अल्लाह की के दीन के लिए जिहाद करते थे, और फिर वही सहाबी कहते हैं, हज़रत खालिद बिन वलीद कहते हैं कि हम लोग जिहाद करते थे, हमें खाने की कोई चीज़ नहीं मिलती थी, कुन्ना ना कुलो वरा कलको बोला, ये बैरी का पत्ता हम लोग खाते थे, वकुन्ना ना वाओ का माता दो शाद, पैखाना हम उसी तरह करते जिसे बकरी की मैगनी होती है, सुभान अल्लाह। तो इस तरह तकलीफ बर्दाश्त करके जिन सहाबे कराम के कंधों पर अल्लाह ने दीन को मुकम्मल किया, हमारी उम्मत की के कुछ भाई ऐसे हैं जो उनको सिरे से काफिरी कहते हैं, अल्लाह से डरने की बात है, और अगर अल्लाह को आलिमुल गैब जानते हैं तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत के तौर पर لقد رضي الله عن المؤمنين إذ بايعوك تحت الشجرة لقد تاب الله على النبي والمؤمنين جن آیتوں میں اللہ تعالیٰ آخری آیت سنہ ہجری کی غزوہ تبوک کی تمام صحابہ اور اتنا صحابی تھے کہ کعب بن مالک کہتے ہیں لا یحصیہم دیوان حافظ کوئی ان کو گن نہیں سکتا ان سب صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ان کے توبہ کی قبولیت کا اعلان کیا اور ان سے رضا مندی کا اعلان کیا اب ہمارے قوم میں مسلمان قوم میں ایک قوم ایسی بھی ہے جو صحابہ کرام کو تمام کو کافر کہتی ہے ان کی جو سب سے اہم کتاب بخاری کی طرح ان کی ہے اس میں صاحب لکھا لقد کفر بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جمیعہم الا اربعۃ چار آدمی کے علاوہ سب کافر ہو گئے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس قول کی مار صرف صحابہ پر نہیں پڑتی بلکہ اللہ پر پڑتی ہے کیونکہ اللہ نے ان کا تزکیہ اور ان کے اوپر ثنا کیا یہ لوگ ان کو کافر کر رہے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں ان سے راضی لے لوگ ان کو کافر کر دیں پھر اس کے بعد پوری دین پورے دین کو اٹھانے کی بات ہو جاتی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن اور سنت کی حفاظت انہی کے ذریعے سے کی اب چار آدمیوں کے علاوہ اگر ابو بکر عمر عثمان علی عبداللہ بن مسعود ابو ذر اور دوسرے سب کافر ہو گئے عائشہ ان کی حدیثیں کیسے لی جائیں کافر سے کیسی حدیث لی جائیں تو کہنے کا مطلب ہم ان کو نصیحت کرتے ہیں اللہ کے واسطے کہ یقیناً اپنے اس عقیدے پر نظر ثانی کریں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سب کا حساب لے گا تو میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک اشارے پہ حرکت کرتے تھے اور اپنی جان کو بھی تج دینے کی کوشش کرتے تھے غزوہ احد سے بات چلی تھی جب غزوہ احد میں بعد میں شکست ہوئی تو یہ خبر پھیل گئی کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے مدینے کی ایک صحابیہ تھی وہ روتے ہوئی نکلی راستے میں لوگ ملے تو کہا کہ کیا خبر ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا تمہارے بیٹے کا تمہارے شوہر کا کی شہادت ہو گئی کہا کہ کیا خبر ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخیر ہیں تو کہتے ہیں کل مصیبت بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلل پیارے رسول زندہ ہے تو تمام مصیبت آسان ہے اس طرح کی پیارے رسول کے ساتھ محبت کے مقامات اور پیارے رسول کے ازواج مطہرات جو محبت کے آداب ادا کرتے تھے دور نہ جانے کر کے میں مختصر طور پر کیونکہ وقت کم ہے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یقیناً ایک شکل ہے اس زمانے میں اگرچہ ہم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کو دیکھنے سے محروم ہیں لیکن آپ کی ایک ایک تعلیمات ہمارے سامنے ہیں اگر اس زمانے میں کوئی شخص پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے ادبی کر رہا ہے تو یقیناً ہم بھی اس کے ساتھ بے ادب ہوں گے طریقے تعامل ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے اچھے سے اچھے حکمت کے ساتھ دفاع پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ
या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनाक़िब सहाबा किराम के फ़ज़ाइल आपसे मुतालिक जितनी शख्सियत हो सकती है जो ज़ात हो सकती है उन सब से दिफा, ये हम लोगों का फ़र्ज़ मनसबी है इस वक्त हर मुसलमान का। जोश में आ करके होश को खो करके कभी ऐसा काम भी आदमी कर सकता है कि उसे नुकसान हो, जैसा कि आजकल देखते हैं आपके बहुत से लोग प्यार रसूल की ज़ात मुबारक पर बहुत कुछ हमले कर रहे हैं, उसमें बहुत से लोग कुछ लोगों पर हमला करके कत्ल कर देते हैं, उसके नतज अच्छे नहीं होते। तो ख्याल करके हम नौजवानों को चाहिए कि हम अपने ईमान की तजदीद ऐसे मौके पर करके और अच्छे अंदाज से, इल्मी अंदाज से और कानूनी अंदाज से जो कुछ हो सके उस सब प्यार रसूल की ज़ात मुबारक से दिफा करें। इससे बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि जब आप देखेंगे जब प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर सबसे पहले हालांकि किसी आदमी ने बहुत कुछ कहा था, तो उसके बाद खुद उस इलाके में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताले का आम लोगों को बहुत शौक पैदा हुआ, बहुत से मुसलमान हुए। तो बहरहाल जोश के बजाय होश से काम लेकर के हम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस ज़माने में दिफा करें, यही सब कुछ कर सकते हैं। प्यारे रसूल के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की दावत देते हैं वो ये कि हमें सोचना है कि हमारे ऊपर अल्लाह ताला ने प्यारे अपने ज़ात के बारे में, अपनी ज़ात के बारे में और प्यारे रसूल की ज़ात के बारे में क्या फ़र्ज़ किया है। प्यारे रसूल के बाद यकीनन जैसा कि अल्लाह ताला के ने हुक्म दिया है अतीउल्लाहु वअतीउर रसूल उल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो और अपने वली अमर और हुक्मरानों की इताअत करो। अल्लाह की इताअत यकीनन जिस तरह प्यारे रसूल की ज़िंदगी में सहाबा किराम एक एक हरकत देख करके प्यारे रसूल के पीछे चलते थे और वो अल्लाह की इताअत होती थी, क्योंकि अल्लाह को देख करके वो नहीं करते थे कोई काम, प्यारे रसूल के वास्ते ही से करते थे। तो इसका माना यह है कि वो चीज़ अब हमारे दरमियान मौजूद है। अल्लाह के अहकाम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम, अल्लाह के किताब की तौज़ीह तफ़सीर अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद हैं। हम उनकी इताअत करके अतीउल्लाह व अतीउर रसूल का जो आर्डर है उसका हक अदा कर सकते हैं। इस बारे में हमें देखना है कि हम मोहब्बत रसूल का किस कदर हक अदा कर सकते हैं। यकीनन यहाँ झूठे और सच्चे का इम्तहान है। अगर कोई शख्स हकीकी तौर पर अल्लाह की इताअत कर रहा है तो वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का महबूब है और अल्लाह ताला उसके महबूब है। प्यारे रसूल की इताअत कर रहा है, एक एक बात को ढूंढ करके और उस पर अमल कर रहा है, तो यकीनन वही प्यारे रसूल से असल मोहब्बत करने वाला है। वो मोहब्बत करने वाला नहीं कि अपने को बदनाम लफ्ज़ इश्क का लफ्ज़ इस्तेमाल करके आशिक़े रसूल कहे। आप जानते हैं इश्क का लफ्ज़ उर्दू इस्तेलाह में हम खास तौर पर पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान के माहौल में इश्क का लफ्ज़ कोई अच्छा लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल होता है। अगर उस शख्स से जो कहता है हम आशिक़े रसूल ये कहा जाए कि तुम हम अपनी बेटी के आशिक हैं, हम अपनी माँ के आशिक हैं, तो बर्दाश्त करेगी ये लफ्ज़ ऐसा है कि वो हमारे ख्याल से बर्दाश्त नहीं करेगा। हाँ, मोहब्बत का प्यारा लफ्ज़ अलग है, लेकिन इश्क का लफ्ज़ बहुत से लोग अपने को आशिक़े रसूल कहते हैं लेकिन दूसरे मरहले में जा करके प्यारे रसूल के अहकाम की पामाली करते हैं। यकीनन प्यारे रसूल ने जो आदाब, जो सुन्नतें और जो फ़राइज और जो कुछ दिए हैं उन सब से मुँह मोड़ करके इश्क रसूल का ढंडोरा पीट करके और वो अपने नजात का सबब उसको समझते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते भी हैं उलमा में से जो इस किस्म के लोगों के या इस ख्याल की तशजीह और हिम्मत अफजाई करते हैं। हमें समझना है कि हकीकत अल्लाह ताला ने जो कुछ बयान किया है मोहब्बत रसूल का तरीक़ा और मोहब्बत रसूल के आदाब का तरीक़ा, उसी तरीक़ों को बरत करके हम प्यारे रसूल से मोहब्बत का तरीक़ा अदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल ऐ प्यारे रसूल कह दीजिए इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह व रसूलहु इन कुंतुम तुहिब्बुल्लाह फत्तबिउनी, अगर अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो फा जो कहते हैं अरबी का लफ्ज है, नतीजतन ये करना होगा तुम्हें कि मेरी इत्तबा, अगर प्यारे रसूल से मोहब्बत का दावा है तो तुम मेरी इत्तबा करो, युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। तो प्यार अल्लाह के मोहब्बत का
दारो मदार का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा पर है। ये इत्तिबा यकीनन आप फिर आप जब देखेंगे कलाम पाक में कई जगहों पर हर आयत में हर सूरत में तकरीबन अल्लाह की इताअत प्यार रसूल की इताअत प्यार रसूल की इत्तिबा और प्यार रसूल हमारे लिए उस्वा है। इस माने में इतने काफ़ी अल्फाज आए हैं कि इंसान के लिए कोई मजाल ही नहीं कि कोई और माना समझे सिवाय प्यार रसूल के एक एक कदम पर कदम रखने और जहाँ प्यार रसूल ने जो चीज़ की उसको करने का हक अदा करें। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन यकीनन और इसी हालत में मुसलमान अपनी इस्लाह कर सकते हैं क्योंकि मुसलमान मुख्तलिफ फिरकों में बटे हुए हैं। अगर वो इसी बात पर अमल कर लें कि अल्लाह रसूल की इत्तबा करनी है तो फिर मुसलमानों में इख्तिलाफ ख़त्म हो जाए। और हम उन लोगों को अल्लाह रसूल का हवाला दे करके कहते हैं उन उलमा को जो लोगों को मुख्तलिफ फिरकों में बांट करके और खुसूसी तौर पर जो लोग अपने को मुत्तबे रसूल कहते हैं उनको गलत अंदाज से पेश करते हैं लोगों के सामने, उनसे दूर रहने की तलकीन करते हैं और उनको मुख्तलिफ गलत किस्म के कई अल्फाज से नवाजते हैं या जिक्र करते हैं, यकीनन उनको चाहिए कि अल्लाह ताला के यहाँ जवाब देने के लिए तैयार हो जाएं। अल्लाह ताला फरमाते हैं मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीर, एक बात भी आदमी बोलता है तो हमारे चुस्त शौबंद ताकतवर फरिश्ते उसको नोट कर लेते हैं। क़यामत के दिन परिंदा सामने होगा और फिर पूछा जाएगा आखिर अगर जुर्म है तो प्यार रसूल की इत्तबा से मुँह फेर करके किसी और की इत्तबा करके, और अगर जुर्म है तो प्यार रसूल के तरीके इबादत को छोड़ करके किसी और तरीके पर अमल करके, ये असल जुर्म है ना कि जुर्म है प्यार रसूल की इत्तबा करके। सहाबा कराम हज़ार गुमराहियों में थे इसमें कोई शक नहीं, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अपनी किताब में वल्लज़ी बअथ फिल उम्मीन रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिन मुबीन। वही ज़ात मुबारक अल्लाह की जिसने अनपढ़ों में उन्हीं में का एक रसूल भेजा कि जो अल्लाह की किताब और अपनी सुन्नत का वो पढ़ करके लोगों को सामने सुनाते थे और उसके ज़रिए उनका तज़किया नफ्स करते थे। फिर अल्लाह ताला ताकीद करता हुआ इन वो असल वही न हम है, यकीनन वो लोग उससे पहले खुली गुमराही में थे। उस वक्त दुनिया पूरे तौर पर गुमराह हो चुकी थी, अरब भी पूरे तौर पर गुमराह थे, हज़ारों बुत पूजते थे, हर घर का अलग बुत होता था, हर कबीले का अलग बुत होता था, इसी तरह और दूसरे अखलाकी गलतियाँ सब कुछ करते थे जिसको अल्लाह ताला खुली गुमराही से ताबीर फरमाया यकीन। लेकिन क्या सबब था कि सिर्फ 10 साल के अंदर, लोग कहते हैं 23 साल में यकीनन चंद सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ईमान लाए, लेकिन जब प्यारे रसूल उठ करके मक्के से मदीने गए तो 10 साल के अंदर पूरी दुनिया और पूरा जज़ीरे अरब बदल गया। वो या 10 साल में इस्लाम का ज़्यादा से ज़्यादा इस्लाम की ताकत फैली। क्या वजह थी, क्यों? वजह ये थी कि एक एक बात को सहाबा कराम एक आयत लेते थे उसको याद कर लेते और दूसरी आयत फिर नहीं लेते जब तक उसके माने मफहूम और को समझ ना लें और उस पर अमल ना कर लें। साफ रिवायतों में उनके आया है। फिर इस तरह वो कुरान को सीखते थे और कितनी बड़ी उनकी सादत बंदी की कर रसूल के ऊपर जिब्रील अलैहिस सलाम अल्लाह के ज़रिए पैगाम लाते थे आपके सामने, लोगों उन्हीं लोगों के सामने वही आती थी, प्यार रसूल तिलावत फरमाते थे, फौरन याद कर लेते थे, लिख लेते थे और फिर उस पर अमल करते थे। तो वो लोग सुनते थे और उस पर अमल करते थे, हम सुनते हैं अमल नहीं करते। कुरान पढ़ते हैं, पूरा कुरान भी उनके यहाँ ना उस वक्त मुकम्मल नहीं हुआ होगा, लेकिन अल्लाह ताला ने जो कुछ कुरान उस वक्त मुकम्मल हुआ था उसके ज़रिए भी लोगों को ऐसा तज़किया किया, लोगों को ऐसा पाक किया कि तमाम गलत कामों को उन्होंने छोड़ दिया। तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन प्यार रसूल की इत्तबा करके यकीनन और फिर हिदायत के लकब से या हिदायत पाने वाले के लकब से वो सरफराज हुए। वही लोग राशिदून थे, वही लोग हिदायत पाने वाले थे, इसमें कोई शक नहीं। इस वजह से हमारी गुजारिश है कि जो लोग प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दावा करते हैं तो
तो उनको सबसे पहले चाहिए कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को पहचानने और सीखने की कोशिश करें। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लाए उसे कुरान और सुन्नत के अंदर मुनहसर है। अल्लाह ताला ने ये फजल सहाबे किराम को दिया कि उन्होंने अल्लाह का शुक्र है कि एक लफ्ज को लेकर के और उस पर अमल किया, यहाँ तक कि सलात के दरम्यान, सलात यानी नमाज के दरमियान आपने एक मरतबा अपने नाले को उतार दिया। किसी से कहा नहीं प्यारे रसूल ने कि जूते निकाल दो तुम लोग, देखा आप इमामत कर रहे हैं उस दरमियान आपने जूते निकाल दिए, फिर सब ने आपको देख करके अपने जूते निकाल दिए। नमाज में थे वो तरीका यह है कि पहले सब वालों ने देखा होगा उन्होंने निकाल दिया, फिर दूसरे सब, यहाँ तक कि सबने जूते निकाल करके अपने आगे दाएं बाएं कहीं रख लिया। सलात से फारिग होकर के प्यारे रसूल ने फरमाया कि तुम लोगों ने क्यों जूते निकाले, अल्लाह के रसूल रहा का खला था, हमने देखा कि आपने अपने जूते निकाले तो हम भी निकाल दिए, ये है जज्बा इत्तेबा। तो प्यारे रसूल ने फरमाया उसमें ये नहीं कहा कि नहीं तुमने हमें देख करके जो जूते निकाले तो गलती की, नहीं आपने उसकी तस्वीर की लेकिन असल सबब बताया कि क्यों मैंने जूते निकाले। अच्छा ये भी एक चीज़ है कि बहुत से लोग जूते पहन करके सलात को नमाज को जायज़ नहीं समझते हैं, हालांकि जूते पहन करके प्यारे रसूल सहाबा इकराम सलात पढ़ा करते थे मस्जिदों में भी, चूँकि मस्जिद मुबारक उस वक्त सिर्फ कंकरियों से बिछी हुई थी कोई हरज नहीं था। अब भी अगर कोई पढ़ना चाहता है कहीं मैदान में है तो जूते पहन करके पढ़े, लेकिन बहुत से लोग जिद करके साफ सुथरी मस्जिद में भी जूते पहन करके मिट्टी वगैरह लगे हुए, तो ये भी दूसरी सुन्नत से इसकी तर्दीद होगी कि प्यारे रसूल दिलों का भी लोगों के ख्याल रखते थे कि किसी को बुरा ना लगे, तो उस एतबार से इस तरह करना गलत हो जाए। लेकिन यह है कि अगर आप मैदान में हैं कहीं भी हैं तो आप जूते पहन करके नमाज पढ़ सकते हैं। प्यारे रसूल ने फरमाई लाजा कहा तुम हमने जूते क्यों निकाले, क्योंकि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए अल्लाह की तरफ से। यहाँ एक पहलू ये भी है, प्यारे रसूल गैब नहीं जानते थे, लोग कहते हैं प्यारे रसूल हर चीज़ को जानते थे, जो कुछ हो चुकी है जो कुछ होने वाली है क़यामत तक हर चीज़ के आप आलिम थे, ये यकीनन आयतों से भी यकीदा टकराता है। और फिर ये हदीस वाज़ह तौर पर टकराती है प्यारे रसूल को अपने जूतों में कोई ऐसी चीज़ जो घिनौनी लफ्ज़ अज़ा का लफ्ज़ है उसमें दो चीज़ हो सकती है, एक तो घिनौनी चीज़ हो या नजासत हो, तो उसमें गालिब यही है और उन्होंने कहा कि नजासत कोई लगी थी लेकिन आपको मालूम नहीं था, अगर मालूम होता तो यकीन आप उस तरह जूता पहन करके नमाज ना पढ़ते। यकीन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर बताया कि इन फी नालैक अदब, आपके नालैन में नजासत है आप निकाल दीजिए, तो आपने निकाल दिया। तो ये नहीं कहा था रसूल तुम लोग ना निकालो, फैदा जा अहदुकुम, जब तुम में से कोई मस्जिद में आए और तो जूतों को देख ले अगर उसमें नजासत लगी है तो उसको पोंछ ले और फिर उसमें नमाज पढ़े। तो मेरे कहने का मतलब है कि सहाबाए किराम प्यारे रसूल के एक एक बात पर फौरी तौर पर अमल करते थे, जरा भी तामुल नहीं करते थे। क़िबलतैन मस्जिद का नाम आपने सुना होगा, बहुत से लोग जब हज पे जाते हैं तो उसको देखा भी होगा क़िबलतैन नाम ही क्यों रखा गया, क्योंकि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था, जैसा कि सूरह बकरा के आखिरी आयतों में है कि आप अभी बैतुल मुक़द्दस की तरफ आप अपना चेहरे मुबारक करते थे, लेकिन चाहते थे कि आपका चेहरे मुबारक सलात के वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के क़िबले की तरफ हो यानी काबा की तरफ हो। क़द नरा तक़ल्लुब वजहका फिस समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा फ़वल्लि वजहका शतर अल-मस्जिदिल हराम, हम जानते थे कि आप चाहते हैं कि आपका क़िबला मस्जिद हराम की तरफ हो, तो आप हर सलात के वक्त अपना चेहरे मुबारक मस्जिद हराम की तरफ करें। आपको जब यह हुक्म हुआ तो आपने कोई सलात असर की या जोहर की जैसा कि रिवायतों में आया है आपने अपनी मस्जिद में काबे की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ी, और दूसरे सहाबी मदीने के दूसरी मस्जिदों में अपने कबीले की मस्जिदों में अभी तक बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते थे, उनको नया हुक्म नहीं मालूम था। अचानक एक आदमी आए, तसव्वुर ये किया जा सकता है कि अगर जोहर में है तो असर के वक्त आए होंगे, कोई आए तो देखा कि सब लोग काबे की तरफ बैतुल मुक़द्दस की तरफ यानी गोया शमाल की तरफ मुँह करके सलात पढ़ रहे थे और काबा उनके पीठ के पीछे होता था। कहते वल्लाहि लक़द सल्लैतु मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल मस्जिदिल काबा,
और अल्लाह की कसम मैंने मस्जिद रसूल में सल्लल्लाहु अलैहि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ काबे की तरफ मुख करके नमाज पढ़ी, फदारू कमा हूं, सुभान अल्लाह, फौरन नमाज ही के अंदर। अब यहाँ हमारे फुकहा आएंगे और कहेंगे कि नहीं ये तो हमारे कसीर कर दिया, चलने लगे इमाम शमाल यानी उत्तर से और जनूब की तरफ आ रहे हैं, जो आखिरी सफ होगी मुसलमानों की इमाम वहाँ आएंगे और मुसलमानों की आखिरी सफ इमाम की जगह पे जाएगी। अब आप सोचें कि किस अंदाज से वो गए, लेकिन नमाज ही के अंदर उनको सही कर लेना है, क्योंकि अब वो प्यारे रसूल का जब उन्होंने फेल सुन लिया तो फिर उनको इख्तियार नहीं रह गया। तो ये है मोहब्बत रसूल का तकाजा, मोहब्बत रसूल का तकाजा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक अमल पर अमल करके, एक एक कौल पर अमल करके ही अदा हो सकता है। सबसे अहम मसला प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का मजहर, प्यारे रसूल के साथ के अकीदे पर अकीदा रखना हर चीज़ में। प्यारे रसूल अल्लाह की ज़ात के बारे में, प्यारे रसूल की ज़ात के बारे में हमें वही अकीदा रखना है जो अल्लाह ताला ने अपने बारे में फरमाया है, अल्लाह के रसूल ने अल्लाह के बारे में फरमाया है, और जो अल्लाह ताला ने प्यारे रसूल के बारे में फरमाया है, प्यारे रसूल ने अपने बारे में फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि अर-रहमान अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है, रहमान अर्श पर मुस्तवी है, और बेशुमार सात आयतें तो इस लफ्ज के साथ हैं और बहुत सी आयतें जो इस माने में कि अल्लाह आसमान पर है, अल्लाह तुम्हारे ऊपर है, अफ़ामिन तुम मन फिस समा, क्या तुम बेखौफ हो गए उस ज़ात से जो ऊपर है आसमान में है। और फिर प्यारे रसूल की अहादीस को जमा किया गया है जिसमें ज़हबी ने किताब लिखी है अल-उलूर इल-अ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 ल-
ऊपर हैं और वहाँ से अल्लाह ताला जैसा कि आयत में है कि तदब्बरुल अमर मिन अस्समा इला अर्द फी यौमिन काना मिक़दारुहू 50 अल्फ सन, कि वहाँ से अल्लाह ताला तमाम अहकाम को चलाते हैं। इसको समझने के लिए इंसान अपने दुनिया के बड़े लोगों को देखे, एक आदमी अपने दफ्तर में बैठ करके और टेलीफोन से हुक्म देता है, चारों तरफ अल्लाह के मिसाल बहुत बड़ी है, चारों तरफ उसके नौकर काम कर रहे हैं, वो हर जगह पहुंच करके तमाम काम नहीं करता या तमाम कामों के एक एक काम का आर्डर नहीं देता है। ये बात समझने की बहुत आसान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत बादशाह शीशे में के अंदर बैठ करके और पूरी हुकूमत चलाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अल्लाह अकबर, अल्लाह आला व अजल, सबसे बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत है। तो फिर अल्लाह ताला अपने कारिंदों के जरिए से वहाँ से हुक्म क्यों नहीं चला सकते हैं, जबकि वाज़ह तौर पर कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्श पर मुस्तवी है। और फिर दूसरी दलील जो वाज़ह तौर पर की हदीस, कई हदीस में आया है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जबकि हर रात का तिहाई हिस्सा बाकी रहता है तो अल्लाह ताला अर्श से उतर करके सबसे निचले आसमान पे, सात आसमान है, सबसे निचले आसमान पे आकर के अल्लाह की रहमत और अल्लाह ताला की ताजुदो सखा की खुद से पुकार करके हमको कहता है अला हल बिन मुस्तगफिर फअफर लहु, क्या कोई इस्तगफार करने वाला है, अला हल बिन साइल फअती, क्या कोई तौबा इस्तगफार करने वाला है मैं उसकी तौबा इस्तगफार को कबूल करूँ, क्या कोई कोई चीज मांगने वाला है मैं उसको दूँ, क्या कोई सवाल करने वाला है मैं उसके सवाल का को मुकम्मल करूँ। तो ये अल्लाह ताला रोज़ाना पुकारते हैं। तो उतरने का माना क्या हुआ, अगर वो कहीं और है तो फिर उतरता कहाँ से है। इस अकीदे से मुतालिक आप जानेंगे कि आजकल जो लोग हमारे भाई कहते हैं कि हम अक्सरियत में हैं, ठीक है अक्सरियत में आप, लेकिन क्या अल्लाह ने अपने कलाम पाक में जो अकीदा बयान फरमाया है यही अकीदा आपका है जो अल्लाह की ज़ात के बारे में कहते हैं कि अल्लाह ताला हर जगह है। उलमा ने लिखा है, इब्न अबिल इस हनफी एक आलिम है हनफी, उन्होंने अक्सर अकीदा तहाविया, वो भी इमाम तहावी इमाम हनीफा के शागिर्दों के शागिर्द रहे हैं, उन्होंने अकीदा तहाविया लिखा सही अकीदा और फिर उसकी तफसीर और साफ लिखा है। मैं इस पर कई बार कहता हूँ कि हकीकत में अगर हम मुत्तबे हैं, कोई मुत्तबे है दुनिया में, तो हम जो किताब सुन्नत पर अमल करने वाले हैं वो अइमा अरबा के मुत्तबे हैं, और अगर मुकल्लिद कहना है तो हम अइमा अरबा के मुकल्लिद हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हमारा मजहब हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है।
इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, अबू मुत्ती बलखी कहते हैं कि हमने पूछा कि अगर कोई शख्स कहता है कि अल्लाह हमें हमारा यह अकीदा है कि अल्लाह ताला अर्श पर नहीं है, दूसरा जवाब दो टोक का, उन्होंने कहा काफिर, वो शख्स काफिर। अब आप सोचिए, ये चीज जहन में रखें, आप याद रखें। और हमारे वो भाई जो हमारे उन उलमा के की तकलीद में ये बात कहते हैं कि अल्लाह ताला हर जगह है, क्या अल्लाह की जात की हद तक नहीं हो रही है कि अव्वल को अल्लाह के कलाम पाक के वाज़ माने को हम रद्द कर रहे हैं, कबूल नहीं कर रहे हैं, और उसका कुछ और माना ले करके, और फिर अपने अकीदे को प्यार रसूल के अकीदे की तरफ मंसूब करके करने के बजाय किसी और की तरफ मंसूब कर रहे हैं। ये हुब रसूल का यह तकाजा नहीं है यकीनन, बल्कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत है। तो हजरत इमाम अबू हनीफा से किसी ने कहा कि हमारा अकीदा है कि अल्लाह ताला अर्श पर है, लेकिन ये नहीं मैं जानता या अकीदा रखता कि अर्श आसमान में है जमीन में है, तो कहते हैं काफिर, वो भी काफिर है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम आसमान के ऊपर हैं और ऊपर से हमें हमसे तलब किया जाता है। तो कहने का मतलब है कि हम असल मुतबे या अगर मुकल्लिद हैं तो हम असल मुकल्लिद हैं, हमारे आइमा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, उन सबका अकीदा यही है। आप जाके किताबों में देखें, यकीनन खुद हमारे पुराने हनफी उलमा ने भी बातें लिखी। हमारी गुजारिश है, हम तो और कुछ नहीं कह सकते, अल्लाह ताला का हुक्म है कि अगर तुम कोई गलत बात देखो तो हाथ से रोकना हो रोक सकते हो तो रोको, हाथ से रोकने की ताकत तो हुकूमतों को हुआ करती है, नहीं तो दो टोक जबान से कह करके उसका हक अदा करो। ये हक सबके ऊपर फर्ज है कि हम कहें, और उनकी खैर खाही के लिए, उनकी बदखाही इसमें नहीं है, खैर खाही हर मुसलमान के ऊपर फर्ज है, अल्लाह की खैर खाही और प्यारे रसूल की खैर खाही और आम मुसलमानों की और हुक्काम की खैर खाही। तो उस खैर खाही के जज्बे से हम कहते हैं कि यकीनन हम किसी और के पीछे ना चल करके कुरान और हदीस की इत्तबा करके अल्लाह की ज़ात, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बारे में ज़्यादा जानता है, अल्लाह के रसूल जानते हैं, अल्लाह ने जो अपने बारे में बताया है उससे हम इन्हराफ ना करें, ना उसकी तावील करें, ना उसको मुअत्तल करें इस माने में कि नहीं इसका माना समझ में नहीं आता है। अरबी में कुरान नाजिल हुआ है, अल्लाह ताला फरमाते हैं लियतदब्बर, उसको सोच करके उस पर अमल करें, और इन्ना अंज़लनाहु कुरआन अरबियन लअल्लहुम यतफक्करून या लअल्लहुम याक़िलून, कि उस कुरान नाजिल किया है, वलक़द यस्सरनल कुरान, कुरान को समझने के लिए हमने आसान किया है, उस पर अमल भी आसान किया है। इन सबको सोच करके अरबी जबान के एतबार से जो माना होता है उसी पर अमल होना ज़रूरी है, और यही अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत का तकाज़ा है। अल्लाह ताला ने फरमाया यदुल्लाह फौकायदे, अल्लाह के हाथ में, हम कहेंगे अल्लाह के हाथ। अभी लफ्ज गुजरा हदीस शरीफ में, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, हज़रत उमर से मुखातब होकर के प्यारे रसूल ने कहा उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, यही तर्जमा करना चाहिए। हमारे आम उलमा यही तर्जमा करते हैं जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, नहीं कब्ज़े कुदरत नहीं, कब हाथ में, बस हाथ का तर्जमा हाथ किया जाए, आगे पीछे ऐसी बात ना कहें जिससे अल्लाह भी पकड़ सके और लोग भी उस पर एतराज करें कि अरबी में यद का माना कब्ज़े कुदरत नहीं होता है बल्कि हाथ होता है। तो लोग कहते हैं अगर हाथ हम साबित करेंगे अल्लाह के लिए तो हाथ तो मखलूक क्या होता है, ये अजीब मसला है, क्यों हाथ मखलूक के होता है, कोई और जानवर है और कुछ है उन सबके भी हाथ होता है, तो अल्लाह ताला का हाथ सबसे अफजल है, क्यों जब उसने कहा हमारे हाथ है, ना उसकी कोई तफसीर हम कर सकते कि उसमें कितनी उंगलियां हैं क्या है, अलबत्ता जिस चीज का जिक्र किया है इन्ना कुलूब बनी आदम बैन उस्वाइन मिन असाबे अर्रहमान, असाबे के माने उंगलियां, रहमान की उंगलियों में से दो उंगलियों के दरमियान लोगों के दिल होते हैं, यानी उंगलियां भी साबित है। इसी तरह अल्लाह ताला ने अपने लिए कदम साबित किया है, आँख का जिक्र फरमाया है, हज़रत मूसा से कहा कि जाओ पहले कभी आए ना तुम हमारी आँख के सामने हो, बाप बेटे से कहता है जाओ ये काम करो तुम हम तुम्हें देख रहे हैं तुम्हारी निगरानी कर रहे हैं, ये सम्माना देखने का है हकीकत में, आयन के माने में, आयन के बाद देखने का माना निगरानी, वो सब उसके ताबे, लेकिन असल हकीकत को पहले साबित करना है। लोग कहते हैं यह निगरानी और मदद का माना है, तो प्यारे रसूल इसी पर अकीदा रखते थे, सहाबे किराम इसी का अकीदा रखते थे, और एक सहाबिया थी आई का हजरत आयशा के पास किसी चीज़ की शिकायत कर रही थी जिस पर कल समय अल्लाह और लदी तुझाते कफी सऊदिया की आयत नाजिल हुई कि उनके शौहर ने उनसे कह दिया था हमारी तुम हमारी माँ की तरह, तुम्हारी पीठ हमारी माँ की पीठ,
था तो क्या अब हराम हो गई, आके झगड़ा कर रही थी हजरत आयशा से। हजरत आयशा कहती है कि मैंने कहा प्यार रसूल से जाके कहो, प्यार रसूल से जा करके बातें कर रही थी। कहती है मैं थोड़ी ही दूर पर थी, वल्लाह मैं उसकी बात को पूरे तौर पर समझ नहीं पा रही थी, प्यार रसूल से बात कर रही थी, लेकिन वो जात जो सातों आसमान के ऊपर है वहां से सुन लिया अल्लाह ताला ने, कद समी अल्लाह, अल्लाह ने सुन लिया। तो अल्लाह के लिए समा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। समा का की सिफत अगर हम साबित करेंगे तो ये समा सुनना ये मखलूक का की सिफत है। क्यों? अगर मखलूक की सिफत है कहते हैं फिर कान और उसके लिए जो कुछ उसके लवाजिम होती है साबित करना होगा। यहाँ गुमराही हुई क्योंकि सहाबे किराम अरबी के जानने वाले थे और अरबी में कान का लफ्ज जो होता था उसी को समझ करके, लेकिन उसकी क्या कैफियत है सुनने का एक आला है उसकी कैफियत जब अल्लाह ताला ने बयान नहीं की तो वो कभी कैफियत का प्रोह नहीं करते थे। और बद्दू से पढ़ा पढ़ करके बद्दू ऊँट चलाने वाला आकर के सुनता था कि अल्लाह के रसूल ने अल्लाह की सिफत ये है, अल्लाह के हाथ है, अल्लाह के कान है। कभी नहीं किसी ने कहा कि वो कैसा कान है और कैसे सुनता है, वो पूरे तौर पर यकीन रखते थे। एक हदीस में आता है, एक हदीस उस हदीस के बारे में बाद उन्होंने कहा कि मुरसल, बहरहाल वो हदीस इंशाल्लाह सही है, जिसमें है कि एक सहाबी आए, प्यारे रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह ताला हंसता है दो आदमियों से कि एक को दूसरे ने कत्ल किया, दोनों जन्नत में चले गए। सहाबी ने पूछा कैसे दोनों जन्नत में चले गए, कातिल और मक्तूल दोनों जन्नत में। कहा कातिल काफिर था, मुसलमान को कत्ल किया, फिर उसके बाद वो इस्लाम ले आया, दोनों जन्नत में चले गए। इस्लाम ये चुप माकब लो, इस्लाम तमाम इस्लाम से पहले के गुनाहों को माफ़ कर देता है। अगर कोई ना मुस्लिम है सब अल्लाह ताला उसके गुनाह माफ़ कर देते। तो बदू सहाबी ने सुन आराबी ने एक आराबी ने कहा वल्लाह ये नहीं कहा कि अल्लाह कैसे हंसते हैं, दांत होना चाहिए और कौवा होना चाहिए, जुबान होनी चाहिए, क्या ये सब नहीं कहा। वल्लाह ला नादिम खैरन रब्बे का, देखिए कितनी प्यारी बात कही, जो रब हंसता है उससे खैर ही की उम्मीद है, यानी अल्लाह ताला अबूस यानी मुझ यानी अल्लाह ताला गुस्से में हरफ नहीं रहते हैं, ये है अल्लाह ताला हंसते भी हैं तो इसका मतलब है कि उससे खैर ही खैर की उम्मीद है। तो कहने का मतलब है कि सहाबा किराम जो अरबी में उस जमाने के सबसे ऊँचे उस जमाने की जो सबसे अरबी ऊँचे अंदाज की थी वो प्यारे रसूल के ज़माने में थी, उनमें से किसी ने इश्काल पेश नहीं किया कि अल्लाह के हाथ कैसा है और अल्लाह ताला अर्श पे कैसे मुस्तवी है। बाद में ये विदा बहुत मुद्दत के बाद आप जब देखेंगे तारीखी लफ्ज कंप्यूटर में डाल करके देखें तो मुझे तो ये मिला कि इमाम मालिक जो 1979 में पैदा हुए और कितने में उनका इंतकाल हुआ शेख, 179 में उनका इंतकाल हुआ, उनके ज़माने में वो दर्श दे रहे थे बैठ करके, किसी ने आ करके कहा कि इमाम मालिक ने कहा रहमान अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी हैं, तो फौरन उसने कहा कई फस्तवा कैसे अर्श पर मुस्तवी हैं। तो रिवायत में आता है हजरत इमाम मालिक को पसीना पसीना आ गया, पूरा सीन पसीना हो गए, पसीना आ गया, रोहदा कहते हैं सख्त पसीना जैसे कपड़े वगैरह सब भीग जाए। अब उसके बाद सर नीचे कर लिया, फिर उसके बाद सर उठाया, कहा अर रहमान अर्श इस्तवा, अर रहमान अर्श पर मुस्तवी हैं, और उसका माना वाज़े है मुस्तवी होने का, यानी ये कि अगर उसका तर्जुमा कर रहे हैं आप तो बैठने ही का तर्जुमा कर लीजिए, जैसा कि अल्लाह ताला ने कहा है कि सवारी में बैठने का फैज अस्तवई तुम अला ज़ुहूर, जब उसके पीठों पर तुम बैठो तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी की उस ज़ात का शुक्र और हम कि जिसने हमारे लिए इसको मुसफ़र किया। तो कहते हैं अल इस्तिवा मालूम वल कैफ मजहूल, कैसे बैठा है यानी वहाँ पर आप तसव्वुर करें पैर है लड़का के बैठा है या पालती मार खुदा खास का, जिस चीज़ के बारे में अल्लाह ने तफसील नहीं बताई था रसूल ने बताई उसमें दाखिल होना ये बिदात है। तो कहते हैं वह सवाल वाना बिदात, ये इस किस्म का सवाल बिदात है। गोया आप जा कर के ढूंढें तो शायद इतनी मुद्दत के बाद कुछ लोग जबकि इस्लाम में हर किस्म के लोग दाखिल हुए, पुराने जो आग परस्त थे या बुद्ध परस्त थे और दूसरे नसरानी लोग जो हजरत ईसा को अल्लाह का बंदा अल्लाह का बेटा कहते थे या अल्लाह ही कहते थे सब लोग, उनमें से हो सकता है कोई शख्स हो जिस पर कहा गया हो। तो ये तारीखी तौर पर मिलता है, बहुत बाद में लोगों ने ये इस तरह का माना निकाला, फिर बाद में
और लोगों ने कुछ इसमें और ही आगे बढ़ाया मामला, यहाँ तक कि वो अबुल हसन अशरी एक इमाम थे जिन्होंने इन आयात की तावील की जितनी सिफतें हैं उसको असल माने में ना ला करके उन्होंने तावील की, लेकिन अल्लाह की कुदरत कि उनके नाम से यह अकीदा मशहूर है, उनकी उस बात में किताब नहीं है, उनकी किताब कोई नहीं है, अलबत्ता उनसे मनकूल यह अकीदा चला आया, लेकिन जो किताब उनकी अल्लाह ताला ने बाकी रखी वो ये कि बाकायदा उन्होंने कहा कि मैं अपने पुराने मकालातुल इस्लामी वस्तिलाहुल मुसल्लीन किताब, उन्होंने कहा कि मैं इस किताब के जरिए से ऐलान कर रहा हूँ कि मेरा अकीदा वही है जो इमाम अहमद बिन हम्बल और दूसरे अइमा का अकीदा है। ये किताब अब भी है, आप पढ़ सकते हैं, लेकिन वो कि जिसमें उन्होंने तावील की उनकी तरफ तो मंसूब है अकीदतुल अशरिया, लेकिन वो कि उनकी वो किताब कोई नहीं है ऐसी महफूज है लोगों के सामने जिसको पढ़ करके कहीं जी वो काकीदत है। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि मोहब्बत रसूल का तकाजा ये भी है कि हम प्यारे रसूल की एक एक बात एक एक कौल को पर उसी तरह अमल करें जिस तरह प्यारे रसूल ने उसको किया, उसमें हम ज्यादती और कमी ना करें, ये भी एक मसला है। फिर ज्यादती और कमी करने लगेंगे तो मोहब्बत रसूल पर जर पड़ेगी एक ऐसी चीज से जिसको बिदात कहा जाता है। कोई भी चीज प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलात के बाद आप कितना जिक्र अज़कार करते थे, वो जिक्र अज़कार वाज़े तौर पर सलाम पर पढ़ने के बाद प्यारे रसूल जिक्र अज़कार किस तरह करते थे, तमाम किताबों में हदीस के वाज़े हैं ना, उसमें सबको इकट्ठा करके अल्लाह अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इस तरह की कोई इज्तिमाई जिक्र अल्लाह का नहीं करते थे, तन्हाई में बैठ करके हर सहाबी प्यारे रसूल को देख करके जिक्र करते थे। अब जो लोग नमाज के बाद खुसूसी तौर पर एक साथ इकट्ठा होकर के जिक्र अज़कार करते हैं, यकीनन इसको बिदअत कहा जाएगा और कहा जाएगा कि तुमने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ किया। और बिदअत के बारे में यकीनन प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा उससे डराते थे। आपका खुतबा मशहूर है, जब भी आप खुतबा देते अक्सरियत अक्सर हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं कहाँ नहीं जा सकता, जब खुतबा देते थे तो कहते थे फैन खैर हदीसी किताबुल्लाह, सबसे अच्छी बात अल्लाह की किताब खैर हदी है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे अच्छा तरीका जिससे हिदायत दिया जा सकता है वो प्यारे रसूल का तरीका है, खैर हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शर उमूर मुहदसात हुआ और सबसे बुरी बात बातों में से बुरी बात वो दीन में ईजाद करदा दीन के नाम से चीज़ें हैं, वो कुल मुहदसतिन बिदअ हर नई चीज बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है, हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुतबा दिया करते थे, तो गोया प्यारे रसूल बिदअत से बहुत कुछ डराते थे और बिदअत का मसला आसान नहीं है, इंसान गोया अल्लाह ताला को मुत्तहम कर रहा है कि अल्लाह ताला दीन को मुकम्मल नहीं किया, हालांकि अल्लाह ताला ऐलान कर दिया अलियो मार्फल बरकुम दीन तुम्हारा अलैकुम नेमत या अरफात के मौके पर आज नाजिल हुई और ये बहुत बड़ी खुशखबरी थी कि दीन मुकम्मल हो गया। सही बुखारी की रवायत है, यहूदी कहते हैं कि तुम्हारे धर्मान हजरत उमर से कहते हैं तुम्हारे कुरान में एक ऐसी आयत है कि अगर हम यहूदियों पर नाजिल होती तो उस आयत के उतरने के दिन को हम ईद बना लेते। तो हजरत उमर का जवाब कहते हैं वल्लाह मैं जानता हूँ किस दिन किस पर नाजिल हुई, किस दिन नाजिल हुई, किस घंटे नाजिल हुई। ये कहना चाहते हैं कि हमारे यहाँ दीन प्यारे रसूल से चला, हम उसको ईद नहीं बना सकते क्योंकि प्यारे रसूल ने उसको ईद नहीं बनाया। तो अगर ईद या खुशी का दिन भी अगर कोई दीन के नाम से मनाना चाहे जिसको प्यारे रसूल ने नहीं मनाया तो यकीनन वो बिदअत है। अब आप इस तनाजुर में देखें ईद मिलाद नबी को कहते हैं लोग कि वो तो प्यारे रसूल का जिक्र मुबारक है, ये लोग बड़े बेअदब हैं और ये हैं वो हैं। नहीं, बेअदबी की बात नहीं है, प्यारे रसूल से मोहब्बत और या अदम मोहब्बत का की एक दलील है। अगर आप प्यारे रसूल से मोहब्बत कर रहे हैं तो प्यारे अल्लाह ताला ने फरमाया कि प्यारे रसूल की इत्तबा करो, क्या प्यारे रसूल ने अपना डे मनाया, ये तो गैर मुस्लिम कौमों की तकलीफ हुई या गैर मुस्लिम कौमों से मुशाबहत हुई। ये नसारा मनाया करते थे, दूसरे लोग मनाया करते थे, तो उन्होंने कहा कि हमारे नबी क्यों कम है, हम भी मनाना शुरू कर दें, और इस मुशाबहत से भी प्यारे रसूल ने मना फरमाया और फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुमिन, किसी काम में किसी कौम से कोई मुशाबहत करेगा मुसलमान तो उसका शुमार उसी में से होगा। तो हमको हकीकत में कुरान और हदीस के मानी और मफहूम को समझने की कोशिश करनी चाहिए और हर अमल में हम आम आदमी को
ये हक नहीं कि पूछे कि फला आदमी के तरीके पर हमें ये मसला बताइए या फला इंसान फला शख्स के तरीके पर हमारा अकीदा बताइए। हरगिज़ उसके इस किस्म के सवाल का हक नहीं। हम अगर दर रसूल से मोहब्बत रखते हैं तो मोहब्बत का तकाजा यह है कि जिस ज़ात को अल्लाह ताला ने हमारे लिए हिदायत का सबब बनाया उन्हीं का तरीका हम लोगों से पूछें, और जब उन लोगों का तरीका पूछेंगे तो इंशाअल्लाह किताब सुन्नत का रिवाज ज़्यादा से ज़्यादा होगा और लोग उसकी तरफ पढ़ेंगे और उससे हिदायत लेंगे। लेकिन क्या किया जाए, मुसीबत यह है कि ज़माना गुजरते गुजरते एक ज़माना आया कि लोगों ने कह दिया कि कुरान और हदीस पढ़ने से गुमराही होती है। अल्लाह गवाह है, इस किस्म की किताबें उन्होंने अपनी किताबों में लिख दी है। कहा इस वक्त चंद अइम्मा की जो तकलीफ उससे उनकी तालीफ या उनसे मुतालिक जो उनके असहाब ने लिखी है उसी पर अमल करना है, और अख्ज़ बे उसूल किताब व सुन्ना बे उसूल कुफ्र, कुरान और सुन्नत से लेना ये कुफ्र की बुनियादों में से, साफ लिख दिया है। तो इसका नतीजा ये हुआ कि बहुत सी सदियाँ ऐसी गुजरी कि कुरान हदीस को जैसा कि बयान किया है लोगों ने कि तबर्रुक के लिए सिर्फ इस्तेमाल किया जाता था। इसी हिंदुस्तान का किस्सा है, कहते हैं कि अम्बाला में या कहाँ कोई केस आया तो किसी भाई मुस्लिम और मुसलमान का कोई मसला था, तो जज ने कहा, अंग्रेज जज ने कहा कुरान उठा करके तुम कसम खा सकते हो इस बात पर जो तुमने किया है या नहीं किया है। तो कहते हैं अच्छा कुरान कहाँ है, लेके आओ। लेके आया तो कहा वो इसकी इस तरह तो 200 कम उठा करके कसम खा लेंगे। उसने कुरान को यही समझा कि वजन इतना होगा कि हम उठा नहीं सकते हैं, कुरान शायद देखा भी ना हो। जब देखा कुरान तो कहता है इस तरह का 200 कम उठा करके दस उठा लेंगे, एक कुरान या दो कुरान कर। तो ये हकीकत रही है, पर जैसे कहते हैं जब कौलों कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है फिर मेरी ज़रूरत पड़ती है हाथों में उठाया जाता हूँ। कुरान की शिकायत तो माहिर कादरी का एक शेर पुराना मशहूर है। तो ये हकीकत है मुसलमानों की, यकीनन उस वक्त तक ये मुसलमान जलील रहेंगे जब तक अल्लाह के और अल्लाह के रसूल के दीन की तरफ ना लौट जाए। फिर रसूल ने ऐसे ही फरमाया, और गुमराही में डूबते रहेंगे। गुमराही के पहलू कितने भी हो सकते हैं, एक दूसरे से लड़ने झगड़ने में ही मशगूल रहेंगे जब तक कुरान हदीस को का तमस्सुक नहीं करेंगे। कर रसूल फरमा रहे हैं तरक्तु फीकुम अमरैन लन तदरु, दो चीज़ छोड़ के जा रहा हूँ, हरगिज़ तुम गुमराह नहीं होगे किताबुल्लाह जब तक उसके पकड़े रहोगे। ये सब बातें हम रात दिन सुनते हैं, लेकिन उसके बारे में सोचने और अमल करने के लिए हम कुछ इस तरह शैतान हमारे पीछे पड़ा हुआ है, कहते हैं ये तो वहाबियों की बातें हैं या ये कि ये लोग जो गैर मुकल्लदीन हैं उनकी बातें हैं। यकीनन आपको हम प्यार रसूल की मोहब्बत का हवाला और वास्ता दे करके कहते हैं कि अगर प्यार रसूल की मोहब्बत का दावा है तो आइए हम प्यार रसूल के एक एक कदम जिस तरह चलते थे और जहाँ रखते थे कदम, जहाँ आप नहीं जाते थे हमें नहीं जाना है, और जहाँ आप जाते थे वो काम हमें करना है, किस तरह वो काम करना है। आपने हर मोड़ पर फरमाया सल्लू कमा रायतूनी वसल्ली, जिस तरह मैं सलात पढ़ रहा हूँ उसी तरह सलात पढ़ो। उसको ढूंढना है कि प्यार रसूल की सही अहादीस में सलात रसूल का तरीका क्या है, और इसी तरह हज के बारे में, इसी तरह तमाम काम प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा इकराम आपको देख करके करते थे। और अगर उसके मुखालिफ कोई हुआ तो फिर उससे एतराज़ करते थे। मैं मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु या खलीफे मुआविया कहिए रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अमीरुल मोमिनीन, वो एक मरतबा तवाफ करते हुए चारों कोनों को हाथ लगा देते थे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास छोटे सहाबा में से थे, साथ में थे। कहा लकद राय तो देखिए लकद राय कर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा कब्बला इल्ला रुकने, प्यारे रसूल सिर्फ दो ही कोनों को इस्तेमाल करते थे, रुकने वानी और रुकने अजर अस्वद। और फिर इमाम हज़रत मुआविया ने कहा कि नहीं, काबा का कोई जुज छोड़ने के लायक नहीं है, हर जगह छुआ जा सकता है। हज़रत अबू बकर हज़रत इब्न अब्बास ने क्या कहा, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, प्यारे रसूल ही के तरीके में हमारे लिए इब्तिदा है और उससे आगे बढ़ना जायज़ नहीं। आखिर में हज़रत मुआविया ने कहा सदक़्ता, तुमने सच कहा। तो बड़े से बड़ा आदमी अल्लाह रसूल की बात सुन करके और सर झुका देता था इताअत में, लेकिन हम सुनते हैं यकीनन इसका मतलब है कि शैतान ने हमें इस तरह अपने फंदे में डाल रखा है कि अल्लाह रसूल की बात सुन करके और उस पर अमल करने के लिए बहुत से बहाने बना करके
हम उसके बारे में यकीनन बहुत कुछ गफलत में पड़े हुए हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि हमें कोशिश ये करनी है कि यकीनन हर मुसलमान को हमारी नसीहत है कि यकीनन दीन को समझने की कोशिश करें। दीन को हमने समझा नहीं, अल्लाह ने फरमाया है दीन खालिस है अल्लाह के लिए, और वही दीन खालिस जिसमें ना मिलावट हो किसी चीज़ की अपनी तरफ से और ना कभी। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदै अल्लाहि वरसूलिही, अल्लाह और रसूल के साथ आगे ना बढ़ो। अगर हम कोई चीज़ ऐसी कर रहे हैं दीन के नाम से जिसको प्यार रसूल ने नहीं किया, अल्लाह और रसूल से आगे बढ़ते हैं। और फिर अगर हम आगे बढ़ करके प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम को रोकते हुए आगे बढ़ जाते हैं तो प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यकीन शान में हमने गुस्ताखी की, ला तुक़द्दिमू बैन यदै अल्लाहि वरसूलिही वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, देखो डरने का मौका वरना अल्लाह ताला की गिरफ्त बहुत बड़ी है। इन्नल्लाह समीउन अलीम, एक एक बात वही कुछ कहो जो प्यार रसूल ने तुम्हें दी है कुरान और सुन्नत में। इन्नल्लाह समीउन अलीम, अल्लाह सुनने वाला जो भी तुम कहते हो, और मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन, जो बात भी बोलते हो उसको अल्लाह ताला महफूज करा लेते हैं। अलीमुन, तुम्हारे दिलों के हाल को तुम्हारे अमाल को अल्लाह ताला जानता है। तो कहने का मतलब यह है कि हम हर भाई को दावत देते हैं कि यकीनन असल दीन की तरफ लौटने की कोशिश करें, और मुसलमान उसी वक्त आपस में एक दूसरे के मुझसे मोहब्बत कर सकते हैं जबकि उनका दीन एक हो। सहाबा इकराम आपस में लड़ा करते थे लेकिन आखिर में इस हद तक पहुंच गए कि खुद भूखा रह करके उस दीन की बरकत से लोगों को खिलाते थे। वही उसरो नाराम खुशी मलौकान दीन खसासा, अल्लाह ताला हम सबको हमारी दावत है कि दीन के समझने की तौफीक दे। और फिर दीन के समझने के लिए हम प्रोग्राम भी बनाएं। हम बार बार यही कहते हैं जहाँ भी जाते हैं कि हमारे नौजवान हैं उनसे आप पैर पकड़ करके हाथ पकड़ के कहिए कि आधा घंटा बैठ करके असर के बाद हमारा कलमा सही करा दीजिए, हमारी तहिया सही करा दीजिए, हमारा सूर्य फातिहा सड़क सही करा दीजिए। इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह तआला भी आपको हर मस्जिद में जाया करेंगे। कुआँ प्यासे के पास नहीं जाता है, प्यासा कुएँ के पास आता है। अल्लाह ताला हमें एक की समझ दे। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद।